जैसा कि सुबह का टाइम है, हम लोग उठ चुके हैं यहाँ पर। अरे ये क्या देखने को मिल रहा है? अच्छा, गाय लोग ब्रश करते हैं। ये बछड़ा है, ब्रश कर रहे हैं, दातुन बोलते हैं ना, दातुन कर रहा है। अच्छा ठीक है। कैसे भैया दातुन कर रहे हो? देखो ना, दादू उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। सुबह का समय है तो दातुन कर लेता हूँ करके दातुन। ये क्या करते रहिए आप।